नमस्कार दोस्तों, मैं सोनवीर सिंह अपने चैनल वैद किंग में आपका स्वागत करता हूं। हर रोज की तरह फिर से आपकी सेवा में हाजिर हूं। आज मेरा नाम बीदाराम, ग्राम धर्मपुरा। धर्मपुरा से हैं, बीदाराम नाम है इनका। आज मिले हैं एक बहुत ही अनुभवी वैद्य जी से, जो कि सिर्फ प्राकृतिक औषधियों द्वारा ही इलाज करते हैं, समाज सेवा करते हैं, जिनकी उम्र लगभग 90 साल के करीब है, लेकिन अभी भी खेतों में पावड़ा चलाते हैं। तो चलो इनसे दो बात करते हैं। भाई साहब, दूर्वा, इससे दूब घास कहते हैं। इसका संस्कृत में नाम है दूर्वा, और शायद दुर्वासा ऋषि जाको इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, इसके रक्त पित्त की बीमारी जैसे कफ में खून आना, खुश्की है जाना, और मतलब उल्टी कफ की इसके मतलब 100 ग्राम दूर्वा या 150 ग्राम दूर्वा का रस और शहद में मिला के दे तो तुरंत तुम्हारी खून मतलब आ रहा है वो तुरंत बंद हो जाएगा। 5-4 दिन लेने से और सब बंद हो जाएगा। कैसी भी तुमको गर्मी घाम मतलब लग गई हो तो जाके जिसको बोलते हैं, जो लू लग जाती है, हाँ जी, और कफ मतलब चिकड़ हो तो जाए चबाए थे कफ ढीला हो जाएगा जी। अगर इसके कुछ पत्ते आप मुंह में रख के और थोड़ा चबाते हैं, उसका रस अंदर लेते हैं, तो जो उसका रस अंदर जाएगा उससे आपको तुरंत लाभ देखने को मिलेगा। जो खुशक खांसी होती है, चिकटा खांसी जिसको बोलते हैं। दोस्तों, आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एवं शेयर करें। कल फिर किसी नई औषधि या किसी नए टॉपिक पर आपसे चर्चा करेंगे। दोस्तों, मेरी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।